सहित यही सब जिन कहवाई आज आज मुख्य खबर राधा खोजुची बीट तार सब काम अधा ए राधा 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 नमस्कार जय जगन्नाथ आउट फ्रेश ब्लॉग बहुत स्वागत तो चलतु ये आम बनइबा कोबी पकोड़ा तो वर्षार पाग तो जानते टिके छणाछुणी ना भल लगे तो आम नानी कोबी पकोड़ा बनइबू सेपटे छुआ भाई नानी बो ये समस्त खाऊँ चलतु जैसे चोबई पारियोनी तब टिके ना तब टिके ठोपे ना दे वर्षा हो तो भाई भी पलि आसले शीघ्र मामा भी शीघ्र पलि आसला मामा एक्चुअली जीवार ना हठात जाइए पलि आसला तो आमर ए कोबी पकोड़ा हम बैगेणी हम आज पूरा चटका चकड़ा जिनस हम खाଇବା करेंगे आम मैडम मैंने राधा राधा देह तो बहुत बाधा राधा देह बहुत बाधा चलो हम देखिए कौन हो बैगन काटी ना काटी हाय जय जगन्नाथ बादाम बादाम का ना ना झील बाहर कर सारे काम सारे देखु राधिका आमर करुची चाहा राधिका को मारिकी करी मु तार स्वाहा आलू चॉप करती पाखा में तो किछ करियो तमे कर कोबी को पड़बे तो मार ना ना मु काटी हाना धारा हम तो सब देम तमर अबरे कौन देबी एक मिनट मु देसी कोबी कर देले जणा पड़नी देख देख छाती मारी पड़ुची मोर जमा पेट नाही नाउ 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 डुगु सोई पड़ एक्चुअली कोड की हम घरणी माने बेसी काम काम जान ना तब मत सब काम इन्वॉल्व होबक पड़ुची आपन देखु तो मन वीडियो रे भी तेणु करी कोबी पकड़ा मु करी बैगन मु काटी मु छाड़ी सब मु करी तो कर दवा कथा वीडियो पर देखा होला सब काम मु कर घर घर रो रेसिपी अपन समझ जानथि कोबी रे सब लंका लूण बेसन कॉर्नफ्लावर पके दवा राशि बेसन पके की भुजन मटर पके तो छाड़ीबा हे गेला पकोड़ा ए तो दुनिया प्लास्टिक पानी आ कोन करी एटा खाली बेसन ने छणा होटी बेसन रसुन हां से बेसन रसुन लुचे जी हेइता बोपलो आउ जण एटा आंठुआ को पळै को गुलु गुलेलाणी हेइता हेइता भगवान आउडे एठी गुरुनी प्रैक्टिस करूची मा ए गोटे मिनट हम पेटोटी देख एबे को वर्षा दिन मन तो छणा छणी समस्त घरे आ आम घरे भी होची कोबी पकोड़ा बैगणी अद्दा कोरा सेपटे नहीं एथरे पूरी पके दो ना मु ये रे पके देछि बुझलो चलो छुआ सेपटे खेला खेला करछंदी एपटे छाणी नबा तापर जेकी बैगन पे खाली बैगन पे बेसन टा कर दे तनु घर जहा जी सब पके मरिच ये चलो करिया खाइया थोड़ा राशि पके लो कोन आज मु एक्चुअली तेल लगे देछि मुंडे बहुत दिन पर से पूरा दुबली पतली वाला देखा हमर स्पेशल चाहा थी बसे छि करी थी कोबी ये हमर बैगन हमें एक्चुअली थी गरम मसला ऐड करने लु कारण फ्लेवरटा बहुत टेस्ट लागियो आ ये खाई भी सरलेनी बैगन रे कोन बोलती बैगन रे रसुन लूण रेड चिली पाउडर और एटा भुजन मोर गाणिया प्रोग्राम जाने एते मत मान सब मो पर छाण अबे हो जानी छु तो तू एते हल्टिंग नहीं मारू तू जोगु से बालकनी जे एते कि ना जोगु बालकनी एंद कर लो बैक रे हरी तमे कचुल टेस्ट हिच बदे ना कोन अरे पूरा टेकी जो केमती होई कहइबो
ପିଲାମାନେ ବସିବୁ ଚଦର ପୁରା ଟେଷ୍ଟି କିଏ କରିଛି ସେ ଯିବେ ଆଟୁ ଏଇଟା ଲୁଚିଲା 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 ଜଜେସ୍ ମାନେ ଖୁସି ନାହାନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ये हमारा ये ला स्पेशल चटनी टमाटो सॉस खायर प्लानिंग थिला कि आईडिया पछेला धनिया पत्र थिला बोली से बहु दे दियो हमें ଆରେ ଗଳି ପଡ଼ିବୁ ଫୁଲେଇ ଏମିତି ଲକ୍ଷ୍ୟ କରୁଛି ଏମିତି ଏମିତି ରାଧେ ରାଧେ କ'ଣ ପକୋଡ଼ା ବାଇଗଣୀ ଚଟନି ମାନେ ବେଷ୍ଟ ପିଆଜ ଧନିଆ ଲେମ୍ବୁ ୱାନ୍ ଟେକ୍ ଅଫ୍ ସାଲାଡ଼ ୱାଓ ଆଜି ବର୍ଷା ପାଗରେ କ'ଣ ହେଇଛି ଗରମା ଗରମ ପକୋଡ଼ି ପୁଦିନା ଚଟନି ପିଆଜର ଆଉ ଧନିଆ ପଡ଼ି ଗୋଟେ ପାଗ ହେଇଛି ରେଡ଼ି ପିଲାମାନେ ଏସବୁ ବସି ପଡ଼ ମାଙ୍କଡ଼ ଆସି ଟାଇମିଗଲି ଏ ରାଧା ରାଧା ତମେ କଣ କରୁଛ ହଁ କୋବି ବଗରା ଟେଷ୍ଟି ହେଇଛି ଟେଷ୍ଟି କିଏ କରିଛି ତୋ ପାପାର ମାମାର ଗରମା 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 ଏଇଟା କ'ଣ କୋଉ ପକୋଡ଼ା ଦାଦେ କୋବି ପକୋଡ଼ା ଗରମା ଗରମା କୋବି ପକୋଡ଼ା ଏଇଠି ପୁଦିନା ଚଟନି ଆଉ ପିଆଜ ସାଲାଡ଼ ରିଅଲି ସୋ ଟେଷ୍ଟି କରିଛି କିଏ କହିଲ କ'ଣ ମୋ ଭାଇ ସୋ ଟେଷ୍ଟି ଖାଇବ ହଉ ତମ କେମିତି ଲାଗୁଛି ଲୁଣ ବୋଇଲ ମୋ ଧନ ଧରିବ ଦେଖେଇଦେ ପକେଇ କଣ ଖାଉଛି ଦେଖେଇଦେ ବୋଲି କ'ଣ ଚାଲିଛି ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍ ମାନେ ସବୁ ଭଲ ତ ଦେଖେଇଦେବୁ ମୁଁ ଖାଉଛି ଦେଖେ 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 ହଁ ମୁଁ ବା ଦେଖେ ତୁ କ'ଣ ଖାଉଛୁ ତୁ କ'ଣ ଖାଉଛୁ ତୁ କ'ଣ ଦେଖେ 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 ଏଇଠି ଦେଖେ ବାବା ଦେଖେ ବାବା ଆଗତେ ଆଗତେ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ କହନ୍ତୁ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ମା ଗୀତ ଗାଇଦେଲା ମୁଁ ସ୍କୁଲରେ ପଢୁଛି ମୁଁ ପ୍ରଥମ ଶ୍ରେଣୀରେ ପଢୁଛି ହଁ ନେ ନେ ଟୁ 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 ଲାଦା ଏଇଠି ଆସିବ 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 ମତେ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଫୁଲେଇ କ'ଣ କରିବ କ'ଣ କ'ଣ ଆସିଗଲା ଆମର ଚାହା ଆଣିଛି ରାଧା ତାର ସବୁ କାମ ଅଧା ଚାଲନ୍ତୁ ଖାଇବା ଝାଡ଼ା ବସିଲା ସେ ପୁରା ନମକିନ୍ ନମକିନ୍ ବାଇଗଣୀ ସାଙ୍ଗରେ କୋବି ପକୋଡ଼ା ତା ସାଙ୍ଗରେ ଚା ତମେ କଣ ନିକ ଯାକ ବି କରିନ କହିଲେ ପିଉ ଆଲୋ ବଚିକି ବି ବିଟ୍ ଲୁଣ ଆଜିର ମୁଖ୍ୟ ଖବର ରାଧା ଖୋଜୁଛି ବିଟ୍ ଲୁଣ ପାଇଲାନି ପାଇଲା ସେ ଧଳା ଲୁଣ ନେଇକି ଯାଉଛି ଲୁଣ ଆଜିର ତାଜା ଖବର ରାଧା ଖୋଜୁଛି ବିଟ୍ ଲୁଣ ଫୁଲମାଳ ପଡୁଛି ଏ ନିଜ ବେକରେ ପକେଇଦେଲା ଇଏ କ'ଣ ଆରେ ନାଇଁ ରେ ଗୁନୁଚୁନୁ ଦୁଇଟା ମସଲା ବେପାରୀ ଆସିଛନ୍ତି ଗାଁକୁ କିଏ ମସଲା କିଣିବା ତା କିଣ ଗରମ ମସଲା କିଏ ନେବା ଗରମ ମସଲା ଗରମ ହଁ ବିକି ଦିଅ ସେ ମାଆକୁ ବିକି ଦିଅ ମା ନେ ସବୁ ମସଲା ପଇସା ଦିଅ ନେ ପଇସା ଦେ ନେ हाय गलो हाय करो डुगु एपटे एपटे कोठी हाय हो तो एक्चुअली आम आज समस्त बसचु आपण मान सहित यही सब जिन कहवाई आम बहुत प्लानिंग होता आज तो 4 तारीख आम आज ही जाइए नमस्कार जय जगन्नाथ आशा कर समस्त भल थे
ଆମେ ସମସ୍ତେ ଭଲରେ ଅଛୁ। ଆକ୍ଚୁଆଲି କଣ ହେଇଛି ନା ଆମେ ଆଜି ଆମେ ଏଠି ନଥାନ୍ତୁ, ଆମେ ତିରୁପତିରେ ଥାନ୍ତୁ, ଦର୍ଶନ କରି ସାରନ୍ତୁନି। କାହିଁକିନା ଆଜି ପାଇଁ ଆମର ଟିକେଟ ଥିଲା, ମାନେ ଦର୍ଶନ ଟିକେଟ ଥିଲା ଆଜିର। ତ ସବୁ ଭଣ୍ଡର ହେଇଗଲା ଓନ୍ଲି ଫର ଏଇ ଯୋଉ ବାତ୍ୟା ପାଇଁ। କାହିଁକିନା ଆମର ଏଠି ବାତ୍ୟା ପୂର୍ବରୁ ସେଠି ହେଇସାରିଛି। ସେଠି ଅଲରେଡି 15 ଦିନ ଆଗରୁ ବାତ୍ୟା ହେଇକି ସେଠି ପାଣି ଭର୍ତ୍ତି ହେଇ ମନ୍ଦିର ବି ବନ୍ଦ ହେଇଥିଲା ଡିସେମ୍ବର 1 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ। କିନ୍ତୁ ଡିସେମ୍ବର 1 ଏଇ ଯୋଉ ବାତ୍ୟାଟା ଏବେ ଆମ ଓଡିଶା ମୁହାଁ ହେଇଛି ସେଇଟା ବି ସେପଟକୁ ଯିବାର ଥିଲା, କିନ୍ତୁ ସେଟା ଆମେ ଓଡିଶା ମୁହାଁ ହେଇଯାଇଛି। କିନ୍ତୁ ସେମିତିରେ ବି ସବୁ ଟ୍ରେନ ବାତିଲ ହେଇଗଲା। ତ କ୍ୟାନସଲେସନ କଲୁ, କିନ୍ତୁ ପାଖାପାଖି ଦର୍ଶନ ଟିକେଟ ଆମେ କରିଥିଲୁ 300 ଟଙ୍କା ଲେଖେ, ସେଇଟା ରିଟର୍ନେବଲ ନୁହଁ 1500 ଟଙ୍କା। ସେଥିପାଇଁ ତା ବାଦ ट्रेन टिकेट कैंसलेशन चार्ज 1000 टका। तो पाखापाखि 2500 टका आमर एमती लॉस है। केवल आमर नुहे आम सागे मामू घर भी जाते दी मामू घर, तो से समस्त लॉस है। आम टे सेफ रहा चेष्टा करूँ कहीं बात्यार एत सब टेंशन रे सेठी भी सिचुएशन ठीक नहीं। आमर भी एपटे जो बात्या हबर थिला आमे केमती घर घर को छाड़ी जीवार भी सेति पई इच्छा नथिला, तेनु करी सेति सब जिन कैंसल करी मन तो आम भारी दुख होची कहीं समस्ते गोटे बहुत दिन पर गोटे प्लानिंग ट्रेन टिकेट सब निजे करती बहुत दिन पर बहुत बड़ प्लानिंग होता सब जिन भंडर होगा। मे भी भगवान इच्छा नहीं आउ कि दिन पर आगु जो आम कि प्लान करूँ जहाँ भी डिसेम्बर लास्ट और जनवरी फास्ट जमी कोटे बाहर जाए ट्रिप करूँ। तो कहीं मन दुख करतुनि समस्त कमेंट करते आप जाते भल भल ब्लॉग पाई था, किंतु कौन करवा। तो प्रथम से निजे रही तो सब जिन करवा ना एत टेंशन रे जाकि गोटे जगह को जाइए बुलिया छुआ पिला धरिकी तो भल भी लगी न था। तो आम भी प्लान करते 2 दिन रही तो परिस्थिति से जब भल ना था भी बाहर को आम बुलिया भी जापर न था। तेणुक सब जिन कैंसल करके आम भाविलु कि नहीं सब जिन स्ट्रीम लाइन हो जाऊ भल टाइम बाहर की जीव। पिला दीटा भी नंडा ठाकुर पाखे चुनु नंडा हम कहीं आम भाव तिरुपति जेहेतु जाइए तो तिरुपति ही 2 जन को मुंडन कर दे था। कहीं मान्यता अच्छी से नंडा माने ठाकुर को चुटी दान करा हुई जनइबार थिला। तो कहीं भी मन दुख करंतुनि आगु आमे जीवु जेमिति बाहर को। तो आपण मन तो देखुछंती ओडिसा रे वर्तमान तो माने मे भी काली की माने बाते आसीबार अछि, किंतु भगवान को ओडिसा को बेसी प्रभाव होबन आगु पाइबा सूचना दे सरछि। भगवान को किछ न हो। हां पवन होबन वर्षा होबर बहुत संभावना अछि ना। हमरो देहसु हो गेला एक्चुअली प्रति वर्ष 2-3टा फेस करी करी हमको देहसु हो गेला। जदी 200 परे न होछि त हम साइक्लोन বুলি कहू ए हमरो नीति दिनिया पानी प्रवेश। तो चलंतु एई सब जिंस आपन जणेबार थिला। बाकी आपन तो देखिला जे वीडियो ब्लॉग केमते लागिला कमेंट करी जणेबे। आउ माने सब सब्सक्राइबर मन को आउथरे समस्त को कहू कि पेही भी मंद करंदरे हम जेमते एई मास लास्ट को जेमते जीवो। प्लान कोडी करूछु सेमति किछि माने पद डिसाइड करिनु। मे बी 2-3टा जगह हमें करू। तिरुपति हम जीवु मार्च आडी कने एबे जीवुनी। बाकी 2-3टा जगह हम शॉर्टलिस्ट सॉर्ट आउट करी माने शॉर्टलिस्टेड करिछु कोड जीवु सेटा आपन को जणेबो आगुरु। तो चलंतु आज रो ब्लॉग पे रखु क्या कौन भल लगे आप सजेस्ट करूँ कि को जगह को गले बेसी भल लगे। तो आम से हिसाब से प्लान कर आज ब्लॉग को रखु रही। नमस्कार, जय जगन्नाथ। लाइक कर देवा, सब्सक्राइब कर दियो फटाफट जमी 100 के शीघ्र शीघ्र जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ कदे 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 जय जगन्नाथ नाम कर दियो सब नाम कर दियो सब नाम कर दे से वीडियो नाम कर दे। हां बुद्धि उपल बुद्धि रवि नाम करियो है जय जय हे ओने है जाना नमगरी प्रार्थना बोलो प्रार्थना बोल दे माता पाठा बोल दे। ए तिरुपति ठाकुर मु नंडा आई पारिलिनी जाना तो पार्टी के न ओला मु कहि देबी आइ दयामय विश्व विकारी कहि दे शॉर्ट की कोई ना ते ये है उपलो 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 की स्टाइल नमो प्रभु रक्षा कर प्रभु रक्षा कर प्रभु रक्षा कर प्रभु रक्षा कर प्रभु रक्षा कर
प्रभु पाठ दियो प्रभु पाठ दियो प्रभु पाठ दियो पाठ दियो हाँ डुगु डाके डुगु प्रार्थना करियो देख आ प्रार्थना करबा आ बसे रे आए